अस्सलाम वालेकुम। मैं तुहाडा पंजाबी भरा ते पंजाबी भरा अज तुहाडे नाल शेयर कर रहा पंजाबी ज़बान दे विच कि एडे सस्ते माल दे नाल एडी अच्छी ब्रीड तुसीं किवें लैनी। मैं तुहानूं अज दी वीडियो दे विच दस्सांगा। ते वीडियो शुरू करन तो पहले तुसीं चैनल नूं सबसक्राइब करो। दोस्तों तुहाडे सामने माशाअल्लाह बॉक्स लगे हुए ने ते इस बॉक्स दे विच किहड़े-किहड़े पेड़ ने मेरे को ब्रीडिंग कर ली है इस फार्मूले दे नाल मैं तुहानूं दसना वा किहड़ियां चीज़ां ने जिहड़ियां तुसीं अपने बर्ड नूं पाणियां ने जिहदे नाल तुहाडे बर्ड भी छेती ब्रीड करनगे। तो दोस्तों मेरे को माशाअल्लाह नबैनो दे नाल पार बिल्लू दा हैगा, इन्हें माशाअल्लाह अंडे लाने शुरू कर दिते हुए ने। माशाअल्लाह जी दोस्तों ने 2 अंडे उतार दिते हैं। ठीक हो गया। इस तो अलावा दोस्तों एक माशाअल्लाह एक और पेड़ लगा होया है, मैंने माशाअल्लाह 4 अंडे कर दिते हैं। तुसी भी दोस्त भरा सारे चाहते हो कि भी मैनू भी अच्छी ब्रीड लभे तो किहड़ी चीज़ इन्हां पानी चाहिए। तो दोस्तों मैं हुण आना उस चीज़ ले कि किहड़ी चीज़ तुसी इन्हां पाओ जिंदे नाल तुहाडी अच्छी ब्रीड आवे। तो सारे तो पहले दोस्तों तुसी लै लैने ने उबले अंडे। तुसी अंडे लै लैने ने अपने परिंदियां दे हिसाब नाल कि मेरे परिंदियां नूं किन्ने अंडे लगणगे। उस तो बाद तुसी लै लैना रस। अंडे दे नाल तुसी रस नूं मिक्स कर देना है। ये दोवें चीज़ां मिक्स करके तुसी आपदे लवबर्ड नूं जावा नूं कोफ्टल नूं जिहड़ी भी चीज़ तुसी लाई हुई है उन्होंने हफ्ते दे विच तुसी 2 दफ़ा इस्तेमाल कराना है। उस तो बाद तुसी दोस्तों अपने परिंदियां नूं जिहड़ा है ना पालक का इस्तेमाल कराना है। 2 चीज़ां तुसी आपदे परिंदियां नूं पाओ हफ्ते 'च 2 बारी, एक दिन पालक पाओ एक दिन आंडा रस पाओ। 2 दिनां दी छुट्टी करो फिर एक दिन पालक पाओ एक दिन आंडा रस पाओ। तो माशाअल्लाह दोस्तों मैं आपदे लाभों नूं इस्तेमाल करा रहा, रिजल्ट तुहाडे सामने अच्छी ब्रीड आ रही है माशाअल्लाह। इस टाइम मेरे को 20 पेयर लगे ने जिन्हां दे विचों 10 पेयर ने मेरे को ब्रीड कर ली हुई। तुहानूं चैक करावांगा मजीद वीडियो दे विच कि माशाअल्लाह देखो तुहाडे सामने है पेड़ भी माशाअल्लाह 2 अंडे ला लेने। इस तो अलावा दोस्तों अल्टीनो पसनाटा का जोड़ा है, इन्हें भी माशाअल्लाह 1 अंडा ला लिया। तो इस तरह दोस्तों तुसी भी अपने परिंदियां नूं ये दोवें चीज़ां इस्तेमाल कराओ। बिल्कुल सस्ता फार्मूला है, अच्छा रिजल्ट है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें।